तो हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो ऑफ ग्रैनी चैप्टर 3। तो बस आज हम करेंगे स्केप जो करेगा, तो मतलब कि ट्रेन स्केप। तो वीडियो अच्छी लगी यार, वीडियो को लाइक करो और करो बाकी यार चैनल को सब्सक्राइब। तो बाकी आप डे 1 में स्केप करेंगे, तो डे 1 या डे 2 से आगे तो इंशाल्लाह जाने नहीं देंगे। डे 1 या डे 2 में ही स्केप करेंगे। बाकी इस वीडियो का जो लाइक एम होगा वो मैं लास्ट पे बता दूंगा। तो यहाँ पे अभी गेम स्टार्ट करते हैं। चलो करते हैं। तो यहाँ पर हम खोलते हैं ब्लॉक और जल्दी जल्दी से यार ट्रेन स्किप करते हैं, क्योंकि यार बस अब वीडियो बहुत लेट होगी, मुझे पता है। कई दिनों से वीडियो नहीं मैं लगा रहा था। कोकोनट मिल चुका है और यहाँ पर गैस कोकोनट को हम लेके जाएंगे ऊपर। देखते हैं कोई आता है कि नहीं। तो गैस कोकोनट हमने फाइनली यार पकड़ लिए, और प्लैंक जो पड़ा है वो ऊपर प्लैंक पड़ा हुआ है। ग्रैनी उस साइड पे गई है गैस, तो मैंने उसको दबा दिया और निकला है। ओ भाई साहब, टेडी बियर गैस, बहुत सी चीज़ें करीब करीब मिल चुकी हैं। ग्रैंडपा आई थिंक यार बाहर गए। यार अगर बाहर भी है तो कुछ नहीं होगा, उसमें कौन सा कर लेना है भाई। भाई परा हो ओ गाइस, भाई साहब यार इतनी स्क्रीन हिलाने के बाद भी यार मतलब कि कुछ भी। भाई साहब एकदम से आई। भाई हमें मिला है पैडलॉक की। अब किसने दे दिए? ग्रैनी ने। तो कैसे देखते हैं ग्रैनी की साइड से आती है। कैसे वेपन की मिल चुकी है। पैडलॉक की कोई ड्रॉप करते हैं और आगे बढ़ते हैं। गैस हमें 2 चाहिए पत्थर। 2 पत्थर मिल गए तो मज़ा ही आ जाएगा। इस साइड पे आएगी, हम उस साइड से जाएंगे ऊपर की। तो बाकी यार जिन लोगों ने अभी तक भी यार वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से यार वीडियो को लाइक करो, और जो भी नया मेरे यूट्यूब चैनल पर जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दो यार। अब जाना है हमने ऊपर। ऊपर व्लॉग भी पड़ा हुआ है, ऊपर जाएंगे यार। बाकी ग्रैंड पास अच्छी, ये तो भी इधर ही है। ग्रैंड पास छीनेंगे, वो क्या नाम है, शॉटगन। भाई यार
तो गाइस अब हम जा रहे हैं सेकंड फ्लोर पे और सेकंड फ्लोर से हम जाएंगे वेपन लेने। तो गाइस ये यहाँ पर अब वेपन की का जो काम है वो होने लगे तकरीबन, और सामने सब ग्रैंड पा ना मिल जाए। तो खैर गाइस ग्रैंड पा को छोड़ेंगे, यहाँ पे दो हैं वो ढूंढते हैं गाइस। हाँ जी, भालू हमने देखा था नीचे, मतलब कि टैडी जो सिलेंडरी का है। उठ गया उठ गया। किधर गया? भाई साहब ये तो गाइस बार बार इधर साइड पे गए। आ जाएगा अब। अच्छा जी, ध्यान गाइस। मैं हैकर हूँ, मैं हैकर हूँ यार। गोली किस साइड पे मारी? गोली क्या मैं पत्थर मैंने किस साइड पे मारा और सीधे यार उसकी जाके हेड पड़ा है। भाई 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 इसको कहते हैं मतलब कि गोली घुमा के उसके हेड पे पड़ना। आजा आजा इधर। तो बस कुछ भी नहीं, नीचे से जाते हैं, सिलेंडरी का काम खत्म करते हैं। सस्ती सिलेंडरी शॉटगन मैंने वहीं पे ड्रॉप कर दिया। खैर गाइस सिलेंडरी का तो काम ज़रूर खत्म करना है। सबसे पहले काम भी सिलेंडरी का ही। सिलेंडरी खत्म होगी तो काम खत्म होगा, सिलेंडरी नहीं खत्म होगी तो काम नहीं खत्म होगा। तो यहाँ से हम चलते हैं टॉप पर। यहाँ पे देखते जाते हैं कोई चीज़ है तो नहीं। कॉइन मिल चुका है फाइनली। कॉइन के साथ यार तकरीबन चीज़ें मिल चुकी हैं यहाँ ट्रेन की, बस एक्सेलरेटर और वो चीज़ें। अच्छा इसके पास क्या है भी देख लेते हैं। ओके गाइस, एक्सेलरेटर और स्विच रह गए। तो गाइस सिलेंडरीना का काम खत्म हो चुका है यार। सिलेंडरीना का काम बहुत जल्दी खत्म हो गया। खैर गाइस इसकी तरफ से मिली है सेफ की। कहीं चलते हैं सेफ की। हमें मिली शेड की। शेड की नीचे यूज होती है, आप लोगों को पता है। यहाँ से लेते हैं शॉटगन, रीलोड करते हैं एमओ से। ग्रैंडपा को कौन सा स्लिंग शॉट चलानी आती है, एक बार पत्थर ढूंढता रहेगा फिर स्लिंग शॉट उठाने आते नहीं गाइस। तो गाइस यहाँ पर जिन्होंने अभी तक भी यार वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी यार लाइक करो और चैनल को करो सब्सक्राइब। गाइस यहाँ पर देखते हैं, आगे चलते हैं। आगे से ये गाइस हमें मिल चुकी है ट्रेन की। काम नाइस हो गया। यहाँ उठाते हैं पत्थर। अच्छा गाइस हमें चाहिए यार एक्सेलरेटर, और एक्सेलरेटर अब चाहिए।
ऊपर है, नीचे आ गई। तो यहाँ से हम चलते हैं बाहर। ये भी चेक नहीं किया, वैसे खाली है, चेक करने की क्या ज़रूरत गाइस। यहाँ पर ग्रैंडी का काम हो चुका है। ग्रैंडी, आहा हा, आजो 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 मेरा सोना सोना, हाय हाय हाय, यू कांट सी मी। गाइस यहाँ पर काम तमाम हो चुके हैं, नीचे चलते हैं, प्लैंक लाते हैं। अच्छा गाइस मैं कह रहा था, हाँ वो जो चीज़ें रहती हैं वो भी ले आएंगे, मगर प्लैंक पहले लेंगे। प्लैंक सामने प्लैंक है, प्लैंक लेकर नीचे चलते हैं गाइस। नीचे कह रहा हूँ, ऊपर चलते हैं, नीचे तो प्लैंक का कोई काम नहीं। तो गाइस ऊपर चलते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। गाइस हमें चाहिए एक्सेलरेटर स्विच, मुझे मिल चुके हैं। अगर यहाँ से एक्सेलरेटर मिलता है ना, और है बहुत ही काम हो जाएगा, बहुत ही कमाल का काम हो जाएगा। और अगर एक्सेलरेटर नहीं मिलता तो फिर बस ढूंढना ही पड़ेगा। फिर तो गैस ये कंफर्म पता है कहाँ पे मिलने वाला है एक्सेलरेटर। हाँ जी, अब वो एक्सेलरेटर कहाँ पे मिलेगा, वो जगह है गैस जहाँ पे हमने ये 2 वॉच नहीं रखना, उस जगह पे गैस हमें मिलेगा एक्सेलरेटर। यार गेम मैंने ही बनाई है, फिक्र ना करो, गेम मैंने बनाई है। आप लोगों को जो चीज़ की सीक्रेट जगह पूछनी है आप लोग मेरे से पूछ लो। वो उधर गिर गया, हाँ तो कैसे वो गिरा है नीचे और वो गिरा है उस साइड। नीचे वाले को लेके चलते हैं नीचे। तो कैसे आप चलते हैं टॉप फ्लोर पे। टॉप फ्लोर पे जो एक वॉच गिरा उसको लेके नीचे आते हैं। टाइलर की बाइक पड़ी है दीवार के साथ। बाकी ग्रैंडपा को यार शॉटगन में नीचे, शॉटगन भी मैंने सामने रखी है। खैर शॉटगन तो मिल भी गई तो खैर क्या हो जाएगा, तकरीबन स्केप तो हो ही गया है। यार वैसे एक और जगह पर मिलने के चांसेस हैं इसके, जैसे कि यार एक ये डब्बा हो गया और एक वो डब्बा हो गया। ग्रैनी आ रही है गाइस, तो गाइस अब चलते हैं आगे। ग्रैंडपा चीज़ें ढूंढते हैं गाइस। खाली यार हर बार यहाँ पे खाली क्यों नहीं। चलो गाइस एक गया गाइस, आखिरी बंदा रहेगा जो कि हमारा दादा है, मतलब कि ग्रैंडा। और ये ग्रैंडी टोयोटा ग्रैंडी मर चुकी है। फिर गाइस यहाँ पे जल्दी से फिल करते हैं, नीचे जाके रखते हैं और यहाँ से करते हैं स्केप। गाइस यार वैसे आज बहुत जल्दी स्केप नहीं हो रहा, चीज़ें सामने सामने मिल रही है ना। खैर गाइस जिन्होंने अभी तक यार वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करो, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दो। और साथ ही यार बेल आइकन आएगा उसको दबाना है ऑल पर ज़रूर सेट करना है, ताकि मेरी हर एक वीडियो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। और जो भी फ्री फायर के मतलब न्यू अपडेट्स होंगी वो भी आप लोगों के पास पहुंचेंगी। और बाकी यार मेरे पास रूम तो पड़ा हुआ है, मैं गिव अवे भी करना चाहता हूँ, मगर गिव अवे मैं तब करूँगा जब आप लोग करोगे यार 200 सब्सक्राइबर्स। अगर आप लोग गिव अवे में पार्टिसिपेट करना चाहते हो ना, तो क्या करना है आप लोगों ने, सिंपल सा काम करना है। आप लोगों ने ना 200 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कराने हैं, और 200 जैसे सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होंगे तो एक वीडियो में बनाऊंगा, उसके नीचे आप लोगों ने कमेंट करना है और उसमें से मैं एक कमेंट पिक करूंगा, कमेंट पिकर से,
और जिसके कमेंट पिकर से जिसका कमेंट आ गया मेरी तरफ, जबकि जिसके कमेंट मिल गया मुझे, अपनी यूआईडी भी यार नीचे कमेंट में दे देना, तो उसको मिल जाएगा सिंपली 100 डायमंड्स। बाकी फिर अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो दोस्तों के साथ शेयर करो, उन्हें बोलो यार सब्सक्राइब करें चैनल, और बाकी क्या कह सकते हैं। और इस वीडियो का जो लाइक है, चलिए लाइक है मैं बता देता हूँ गाइस। इस वीडियो का जो लाइक है मैं ना, लाइक है 50 लाइक्स, 50 लाइक्स ज़्यादा हो गए गाइस। इसका लाइक है 15 लाइक्स, 15 जी 15 लाइक्स। तो जल्दी से 15 लाइक्स कंप्लीट करो। बाकी 15 लाइक्स अगर कंप्लीट होते हैं तो मान लो जगह तो गाइस यहाँ पर शॉटगन उठाते हैं। बाकी गाइस आपको एक और चीज़ बताता चलूँ कि अगर आप लोग ग्रैनी चैप्टर 2 चाहते हो दोबारा से तो मैं ला सकता हूँ। आप लोगों ने बस क्या करना है, कमेंट में, इस वीडियो के कमेंट में मुझे, कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताना है कि ग्रैनी चैप्टर 2 लाऊं कि नहीं। मैचेस मिले गाइस, अभी तक मैंने ऊपर को भी नहीं मारा। ग्रैंड पर भी आते ही होगा। हम अंदर हो चुके हैं गाइस। इधर मैं साउंड को म्यूट करता हूँ ताकि इधर है। अबे इधर नहीं, इधर आ। देखते हैं कि क्या ग्रैनी दूसरी साइड पे जाती है। इस गेम लैग कर रही है बहुत। यार गाइस छोड़ो गेम को, वो तो लैग करती रहेगी। बट आई डोंट सी यू। जल्दी से जाओ गाइस। जो भी यार न्यू मेरे यूट्यूब चैनल पे जो भी अभी तशरीफ़ लाए हैं, उनको एक बात कहनी है, वो जल्दी से सब्सक्राइब करो, वीडियो को करो लाइक, शेयर करो। जिन्होंने यार अभी तक वीडियो देख रहे हैं अगर लाइक नहीं किया जिन्होंने, वो जल्दी से लाइक भी कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें, शेयर भी। गाइस आज मुझे लग रहा है फास्टेस्ट एस्केप होने वाला है। गाइस मैंने सही कहा। देखो मैंने सही कहा था ना कि यहाँ से एक्सेलरेटर मिलेगा। अबे दूसरी साइड से आना, चल जाओ। गाइस यहाँ पर ओनली एंड ओनली एक चीज़ रह गई यार, कॉइन। कॉइन कहाँ पर देखा था? बाकी गाइस रूफ टॉप भी जाना भी। यार अभी मेरा डे 1 खराब होने लगा।
गाइस पत्थर ढूंढते हैं, पत्थर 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 से मारेंगे कौवे को। नहीं कौवे को नहीं मारना। सबसे पहले काम खत्म करेंगे यार ग्रैनी और ग्रैंडपा का गाइस। ऊपर से उठते हैं। गाइस दोनों गए। शॉटगन कहाँ ड्रॉप की थी? शॉटगन नीचे, सबसे नीचे गाइस। जल्दी जल्दी शॉटगन लाते हैं यार। कॉइन किधर देखा था? कॉइन किस? कॉइन लेके जाना मुझे। कॉइन से टिकट बाय करेंगे नीचे से यार। कॉइन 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 गाइस, कॉइन किधर देखा यार? कॉइन किधर देखा गाइस? वो तो याद नहीं रहा कॉइन किधर देखे। फिर नीचे शॉटगन लाते हैं, कौवे को मारते हैं। गैस ऊपर चलते हैं, रीलोड कर गए। सबसे टॉप पर जाके कौवे की चड्डी फाड़ते हैं सबसे पहले। यार कौवा बहुत तेज है, उसने स्विच अपने पास छुपा के रखा, हमें स्विच दे नहीं रहा। बाकी गैस कॉइन भी चाहिए। सेफ की वाला डब्बा खोला है यार। कॉइन किधर है गाइस? Guys, where is the coin, man? Oh yes. Guys, I came to know that coin is here. थोड़ी बहुत इंग्लिश तो बोलनी पड़ती है। Guys, coin मुझे पता चल गया किधर है। बाकी कौवे को ये काम आसान है। कौवे को अच्छा मैं नीचे गिरा, मुझे लगा मैं बैठ गया। स्विच भी मिल चुके हैं और यहाँ से कॉइन उठाते हैं, नीचे चलते हैं। फिर यहाँ से चलते हैं फुल नीचे। ट्रेन की टिकट बाय करते हैं और बाकी जितना काम रह चुका है वो करते हैं। तकरीबन काम कितना रह गया यार? थोड़ा सा ही काम रह गया। एक्सेलरेटर स्विच ऑन करने हैं। स्विच ऑन तो अभी जाते ही हो जाएंगे। इधर गए नीचे। वैसे तकरीबन मुझे लग रहा है गेम मैंने बनाई है, क्योंकि यार तकरीबन चीज़ों को भी पता है। अच्छा भाई इधर देखो, टिकट ले मेरे से। इस टिकट ले चुके हैं। डोर ओपन हो चुके हैं। बाकी जो चीज़ें रह गई गाइस वो है एक्सेलरेटर, ट्रेन की और एक और स्विच। ओ भाई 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 भाई, यार ये जो चूची है ना, ये देखते हैं नीचे आती है कि नहीं। अगर ये नीचे आती है तो फिर यहाँ से भागेंगे, अगर ये वापस चली जाती है। गैस हमने जाना है ऊपर, जहाँ पे गैस स्विच ड्रॉप किया।
ग्रैंडपा भी ऊपर ही है। यार ये देखे, यहीं पे मेरे ग्रैंडपा का डर था और वहीं पे ग्रैंडपा निकले। जल्दी आप तुझे चकमा दें। जल्दी आ जल्दी। ऐसे नीचे ही खड़े, मुझे जाना है फुल नीचे, तो हम यहाँ से नीचे चलेंगे। फुल टाइम रिस्क लेकर। गाइस ये क्या हो गया भाई साहब। तो यार यहाँ पे यार डे 1 तुम्हारा तकरीबन पूरा ही ख़राब हो गया और अपनी चीज़ भी बड़ी गंदी जगह पे ड्रॉप हो गई है, जहाँ से बहुत मुश्किल है कि मिले। कैसे नल्ले को मिल गई शॉटगन। जैसे तो यहाँ से ऊपर सेकंड फ्लोर पिक करना है मैंने। स्विच लेके अब नीचे जाना। नीचे से गए आप, थोड़ा बहुत ही काम रह गया, वैसे इतना तो काम नहीं। भाई मैं आई हूँ। लाना है एक्सेलरेटर ट्रेन की। अब एक्सेलरेटर ट्रेन की बाहर ही है, मतलब कि एक तरीके से बाहर ही है ना, तो पहले लेंगे एक्सेलरेटर। गाइस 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 हमारा करना चाहते हैं ये मिशन इनकम्प्लीट, मिशन फेल करना चाहते हैं, मगर मिशन फेल होने नहीं देंगे। गाइस देखते हैं ये लोग किधर तक जाते हैं। ओ भाई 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 साहब, थोड़ा सा भी आगे में हो जाता है ना, ख़त्म। डे 2 भी ख़त्म। गैस बाहर वाला रास्ता ज़्यादा सेफ है अंदर वाले रास्ते से।
गाइस ग्रैनी गई ऊपर, इसी का फ़ायदा उठाते हुए हम नीचे चलते हैं एक्सेलरेटर लगाने। एक्सेलरेटर वैसा जिन्होंने यार अभी तक वीडियो देख रहे हैं, अगर लाइक नहीं किया तो लाइक करो, और जिन्होंने अभी तक भी यार सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो। फाइनल काम रह चुका है ट्रेन की मिलेगी हमें शेड में। किधर गया ये गाइस ये भाई साहब ट्रेन की मिल गई गाइस। ग्रैनी पीछे आ रही है। नीचे चलते हैं गाइस, जल्दी नीचे चलते हैं, मेरे से रहा नहीं जाता गाइस। उफ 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 गाइस, ट्रेन एस्केप होने लगा है गाइस। यार ट्रेन एस्केप होने लगा है, बस अभी पानी ना डाल दे यार। सारी मेहनत पे पानी अगर कोई डालेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंडपा है, और उससे हम बच के आ चुके हैं गाइस। ट्रेन की कील लगाएंगे, दरवाज़ा जल्दी बंद करने गाइस। भाग यार, जल्दी कर गाइस, जल्दी कर यार, जल्दी पहले मैं बंद ही कर लेता हूँ दरवाज़ा। गाइस दरवाज़ा बंद कर लीजिए। तो गाइस यस गाइस, यहाँ पर हमने फाइनली कर दिया है ग्रैनी 3 का ट्रेन एस्केप। वीडियो अच्छी लगी यार, वीडियो को करो लाइक, चैनल को करो सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल पर सेट करो, और हम मिलते हैं यार अगली वीडियो में। उतनी देर के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।